जैसे ही रेनी सीजन शुरू होता है, कफ, कोल्ड, बॉडी पेन, इम्यूनिटी लो होना स्टार्ट हो जाता है, तो इसके लिए बनाते हैं काढ़ा। तो इसके लिए ले लेंगे 2 कप इतना पानी, इसमें डालेंगे तुलसी पत्ता, क्रश किया हुआ अदरक, ब्लैक पेपर, लौंग डाल लें। इसमें डालेंगे 1 चम्मच इतना अजवाइन और 2 पिंच हल्दी, थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट डाल करके इसको अच्छे से उबाल लेंगे 5 से 7 मिनट तक। फिर आप इसे गर्मा गर्म लीजिए, दिन में 2 बार लीजिए, बहुत ही हेल्पफुल होता है। इसमें ऊपर से थोड़ा सा डाल देंगे स्वीटनेस के लिए हनी एंड तुलसी पत्ता के साथ इसे पीजिए, बहुत ही हेल्पफुल होता है एंड ये डाइजेशन में भी बहुत हेल्प होती है। एंड ये काढ़ा है बट बिल्कुल भी कड़वा नहीं होता, तो एक बार ट्राई कीजिए। एंड थैंक यू सो मच फॉर